राधे फ्रेंड। आज सुबह के टाइम में हम घर से निकले थे स्कूटी में स्कूल जाने के लिए, तो वहाँ बहुत तेज की बारिश हो गई, हमें घर को रिटर्न जाना पड़ा और तब हम गाड़ी लेके आए और तन्नू के कपड़े भीग गए थे। अब तन्नू ने दूसरे यूनिफॉर्म पहना है और रेनकोट पहना है। किसका पहना है रेनकोट? पापा का रेनकोट है। ये देखिए फ्रेंड, बाहर बारिश हो रही है। अब धीरे धीरे वो कम होगी। जब हम घर से निकले थे ना स्कूटी में, उसी टाइम पे जैसे हम थोड़ा सा निकले आगे को, उसी टाइम पे तेज बारिश हुई। फिर मैंने छाता लेके जा रखी थी और छाते से भी तन्नू के पैंट पूरी भीगी गई थी और टी शर्ट भी ऊपर की हल्की हल्की भीग गई थी। इसलिए फिर हम रिटर्न घर गए। घर जाके अपने कपड़े चेंज करे तन्नू के, फिर स्कूल के लिए अब हम जा रहे हैं। इसकी तो अम्मा बोल रही थी कि छुट्टी कर लो। मैं नहीं, अपने आप जाएगा स्कूल, वहाँ कुछ पढ़ के आएगा, सीख के आएगा बच्चा हमारा ना। गेम पीरियड होएगा नहीं आज गेम पीरियड में, इसलिए भी स्कूल जाना है। सैटरडे इज फन डे। बंद कर दे तन्नू, खिड़की। दिखाऊंगा आपको। इस दांत का क्या हुआ पता है? कल ये टूट गया था। मम्मी ने मुंह में घुसाया बादाम, फिर मेरा दांत टूट गया, फिर मैं लोया। सुबह का टाइम है फ्रेंड, हम आ रखे हैं छत में। ये मेरे पीछे पड़ रखा है। सुबह 6 बजे से उठ गया पतंग उड़ाने के लिए। तन्नू की मैंने स्कूल की छुट्टी करा रखी है क्योंकि उसकी कल से थोड़ा तबीयत खराब है, जुकाम लग गया था। कल स्कूल गया था, थोड़ा बारिश में भीग गया था जाते समय, तो इस वजह से तन्नू को थोड़ा जुकाम खांसी होनी शुरुआत हो गई है। वही तो मैंने नहीं भेजती स्कूल, और बच्चों को भी प्रॉब्लम होगी, फैलेगा जुकाम एक से दूसरे पे। थोड़ी देर में लपेट दूंगी, अभी थोड़ी देर में लपेट दूंगी। मेरे को 2 मिनट में ब्लॉग सेशन नहीं बना देंगे, पहले मेरे को काम बता के बैठ जाते सब जने। थोड़ी देर में बनाऊंगी, कह रही हूँ। तो आप उड़ाओ, उड़ जाएगी वो तो। हाँ, सर्दी इतनी सारी खोल के बैठ रखा है अपने लिए, और उड़ाने के नाम पे उड़ाया सरा है। बताऊँ मौसम इतना अच्छा हो रखा है। आपको हवा की आवाज़ तो आ ही रही होगी। मस्त हवा है और देखिए बादल कैसे लगे हुए हैं। इधर थोड़ा वाइट हो गए हैं, उस साइड को देखिए ब्लैक हो रखे हैं, और उस साइड को भी ब्लैक बादल आ रहे हैं, काले काले बादल आ रहे हैं, और हवा इतनी अच्छी चल रही है। पतंग उड़ानी तो नहीं आ रही है, पर पतंग ना फंस जरूर रही है, कभी नीचे पे पौधे में हमारे, कभी कहीं। ये देखिए इसका एक दांत टूट गया है तन्नू का। हाँ बेटा, उड़ जाएगी। अब उड़ाओ आराम से उड़ाओ पतंग। आजकल तन्नू को पतंग का बहुत क्रेज हो रखा है, पतंग उड़ाने का। कल शाम को जाके, कल बारिश हुई थी इतनी तेज की, रोने में लगा पड़ा था। पतंग लाओ, इतना रोया। मैं इसके लिए 6-7 पतंग लेके आई, और ये इतनी बड़ी सद्दी लेके आई है पूरा भर के। मंजा लेके आओ। कौन सा मंजा चाहिए? वो भी कौन सा मंजा चाहिए भाई? तन्नू हवा बहुत तेज है, नहीं उड़ेगी ये पतंग। पतंग चलाओ। पहले बालकनी में चलाने में लगा था, अब उंगली भी काट ली है इसने अपनी। आजा इधर आजा, दिखा ले। आ जाओ भाई, आ जाओ, दिखाओ। उंगली भी काट दी इसने आज अपनी, दिखाओ। कहाँ कर दी? बच गया बेटा, नहीं बच गया। ये पतंग उड़ानी तो करती है भाई, उंगली भी करती है, सही है। तो इस वजह से मैंने आज स्कूल नहीं भेजा, जुकाम की वजह से। और अपना आज पतंग उड़ाने उड़ गया सुबह 6 बजे से। अब पतंग उड़ाने में लगा हुआ है। छत में चलो। मैं सीधे सब्जी बना के ऊपर छत को आ रही हूँ इसके लिए। ये पतंग उड़ाया कहीं, ये ऊपर बच्चों का ये होता ना कि वो पतंग में ही ध्यान रहता है, वो देखते नहीं कि हम कहाँ चढ़ रहे हैं, क्या चढ़ रहे हैं। अभी मैं ऊपर आई तो ये पौधों के ऊपर चढ़ रहा था, फिर मैंने इसे डांटा तो ये नीचे उतरा। नीचे उतरने के बाद अब जाके थोड़ा यहाँ पे से उड़ा रहे हैं, नहीं तो नीचे ग्रिल की तरफ को वो कर रहा है। पतंग के चक्कर में बच्चे नीचे गिरने की भी डर रहती है।
तो इसलिए बच्चों के संग हमेशा पतंग उड़ाते समय पेरेंट्स ने या किसी घर बड़े ने जरूर रहना चाहिए बच्चों के संग, क्योंकि बच्चों को देखना चाहिए। आजकल के ये बच्चों को एक तो क्रेज इतना होता है, कभी पतंग का, किसी को पतंग लूटने का क्रेज, तो इसलिए बच्चों के ऊपर फोकस करना जरूरी है। हाँ, और इसने आपको बताया ना कि मेरा कल दांत टूट गया था, मम्मी ने तोड़ दिया था जबरदस्ती। मैंने फ्रेंड, मुझे याद ही नहीं था कि इसका एक दांत हिलने में लगा हुआ आगे का। मैंने क्या किया, मैं रुद्र को बादाम खिला रही थी तो मैं इसे भी खिलाने लगी। ये खाता नहीं है बादाम, ड्राई फ्रूट कुछ नहीं खाता, ये जबरदस्ती से खिलाना पड़ता है। तो मुझे याद तो था नहीं, हिलने में बहुत लग रखा था, वैसे भी बहुत ज़्यादा हिल गया था। तो मैंने क्या करा, इसको तन्नू खा ले, नहीं तन्नू के मुँह छिला, मुँह में घुसा दिया जबरदस्ती। घुसाने में लगी रही, एकदम से कह रहा, मैंने क्या हुआ, मेरा दांत तोड़ दिया। मैं आपको उसकी वीडियो दिखलाऊंगी, क्या कर रहा था दांत टूटने के बाद, टूटते समय कितने कैसे रोने में लगा हुआ था ये। निकल चुका है वो। गलती से टूट गया, मत टूट गया, जय भगवान। मेरा बेटा चल आया, कल शाम के टाइम में जब इसका दांत टूटा, उसके बाद ही अपने दांत को लेके हाथ में घूमने में लगा, कभी इधर कभी उधर, उसे ब्रूस कराने में लग रहा था। और बाद में एंड में इसने क्या किया, हाथ से उसे खो दिया दांत को, और दांत का पता ही नहीं कहाँ फेंका इस लड़के ने। क्योंकि दांत टूटने के बाद जाता घर ही घास में रखा जाता है, दूब में रखा जाता है। हमारे वहाँ तो ऐसे बोलते हैं कि हरी घास दूब में रखा करो, ऐसे बोला रखना है ना। हाँ रखूँगा, बस ढल के के वो पता नहीं इसको कहाँ से वाली कहानी पता है कि कौन आता है दांत लेने, नन्ही परी। वो आती है, तकिए के नीचे से तीत ले जाती है और वहाँ कॉइन रख जाती है। इसे ये लगा तो इसने अपना वो दांत हाथ में लेके कॉलगेट सब कराया, उसे रखा था। और बाद में बोला, मम्मी इसमें खून लग रखा है, ये कैसे चिपकेगा, दोबारा चिपकाओ मेरे को। मेरे स्कूल में बच्चे हंसी करेंगे, मेरे मजाक उड़ाएंगे। मैं तो हर किसी के टूटते हैं, आपके फ्रेंड्स के भी टूट रखे होंगे। और देखिए हमारे फूल कितने अच्छे लग रखे हैं। और आज है सावन का सेकंड बर्थ, तो आज हमारा फास्ट भी है बर्थडे का। हाँ, मेरे वजह से जी पतंग ये खुद पतंग फाड़ी खुद ने, और नाम क्या, मम्मी की वजह से फाड़ी। पानी तो पी ले। चला गया नीचे, अब गया है नीचे को, और मैं आराम से अपना काम खत्म कर दूँगा। देखिए तन्नू पतंगे सारी इनके लेके आए यार। अब रात को शाम को आना, चलो अब नीचे। अब मेरा अपने भी काम है भाई, मेरे को झाड़ू पोछा लगाना है। अभी तेरा भाई उठेगा नहीं, शाम को अब 5 बजे के बाद आना, ट्यूशन की वैसे भी छुट्टी है आपकी। तो बाय बाय बोल दो। लपेट रही हूँ। अबे रील खत्म मत कर दियो, जैसे खत्म होने वाली होगी बताइए मेरे को। ये तुमने वहाँ चाहिए, तुम 3 बाप बेटों ने, झूठो। होगी खत्म। और कितने दूर पहुँचा रखी है। लपेटो। तीनों जने लपेट, तीनों बाप बेटे लपेटना भी आओ। ना छोड़ दे, हमारी पतंग गिर जाएगी वहाँ। तुम लपेटनी शुरू करो चरखे पे। लपेटनी शुरू करो। रुद्र भाई को दे, तेरे को नहीं आएगी लपेटनी। वो लपेट रहा है ना तन्नू, लपेटनी आती भी है। कैसे खोलनी नहीं है तन्नू, लपेटनी है। ये मेरे को दे नहीं रहा लपेटने। रुद्र लपेटेगा। पापा ये आउट ऑफ कंट्रोल होने वाली है, जल्दी। वो कितनी दूर जा रखी है, आउट ऑफ कंट्रोल, छोटी सी दिख रही है। पापा ये आउट ऑफ कंट्रोल होने वाली है, जल्दी से। दीपक को छोड़ो, लपेटनी शुरू करो। ओ तुम तीनों बाप बेटे पतंग उड़ाओ और मैं लपेटूंगा। बेटा मैं नहीं लपेटूं। डॉक्टर के पास दिखाने चल। रुद्र को ले जाओ, उसको कहना कि रुद्र ही करना है। थप्पड़ मारूंगी, रुद्र ही तन में। तो उसके
माफी दे। एक सपना लगता